Hello students, I am Arsh, your class teacher of KG. I hope you all will be good. Student, I will teach you about sound of vowel E. So let's read it. Student, आप लोगों ने वॉवल के बारे में पढ़ा. वॉवल कौन कौन से होते हैं? A, E, I, O, U. ये अंग्रेजी के 5 प्रमुख अक्षर हैं. आप लोग स्टूडेंट आप लोगों ने साउंड ऑफ वॉवल ए पढ़ा. आज साउंड ऑफ वॉवल ई पढ़ेंगे. वॉवल ई को बड़ी ई पढ़ा जाता है. जैसे ईगल मीन्स चील. की मीन्स चाबी. ई को ए भी पढ़ा जाता है. जैसे एल्बो मीन्स कोहनी. एलिफेंट मीन्स हाथी. पेन मीन्स कलम. साउंड ऑफ वॉवल ई स्वर की ध्वनियाँ. HEN hen मीन्स मुर्गी. BED बेड मीन्स बेड. NET नेट मीन्स घोंसला. PEN पेन मीन्स कलम. RED रेड मीन्स लाल. LEG लेग मीन्स पैर. SEEN सीन मीन्स वृक्ष. WET वेट मीन्स गीला. PET पेट मीन्स पालतू. EGG एग मीन्स अंडा. एक बार फिर से रीड करेंगे. आप लोग भी साथ में रीड करिए. वॉवल ई को बड़ी ई पढ़ा जाता है. जैसे ईगल मीन्स चील. की मीन्स चाबी. ई को ए भी पढ़ा जाता है. जैसे एल्बो मीन्स कोहनी. एलिफेंट मीन्स हाथी. पेन मीन्स कलम. साउंड ऑफ वॉवल ई. hen मीन्स मुर्गी. बेड मीन्स बेड. नेट मीन्स घोंसला. पेन मीन्स कलम. रेड मीन्स लाल. लेग मीन्स पैर. सीन मीन्स वृक्ष. वेट मीन्स गीला. पेट मीन्स पालतू. एग मीन्स अंडा. एंड दिस इज योर होमवर्क. सेम एज please complete your homework. We will meet tomorrow. Bye bye children. Take care you all and thank you.